हाय दोस्तों, मैं हूं आरुष प्रसाद इंडियन गेमर से। आज मैं आपको सिखाऊंगा कैसे कि सबवे सर्फर का हैक्ड वर्जन यानी कि अनलिमिटेड कीज़ और कॉइन्स के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं, गूगल क्रोम में जाना होगा। मैं क्रोम ही सर्च करूंगा, गूगल नहीं। आपको यहाँ पे आके टाइप करना होगा सबवे सर्फर्स मॉड APK आपको सर्च करना होगा। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं, मैंने ये सेकंड वाला ऑप्शन लिया है। एकदम अच्छा, ये वाला परफेक्ट ऑप्शन, आप इससे ही डाउनलोड करिए। ये ऑन हो चुका है। आप इसमें नीचे जाते जाइएगा, जैसे आपको दिखाया यहाँ पे। जैसे कि आप देख सकते हैं, एक डाउनलोड APK का ऑप्शन है, इसमें आप क्लिक कर दीजिए। फिर एक वेब पेज खुलता है जहाँ पे दोबारा से डाउनलोड का ऑप्शन आता है, इसमें आप क्लिक करिए और इसमें ओके दबा दीजिए। जैसा कि आप डाउनलोड्स में देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा हो रहा है। मैं वीडियो को पॉज कर दूंगा, जब डाउनलोड हो जाएगा फिर से स्टार्ट करूंगा। हाँ तो दोस्तों, आप जैसा कि देख सकते हैं, ये डाउनलोड हो गया है। तो अब आपको इसमें क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे एक इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, उसके बाद इसमें क्लिक करिए और अपने आप को इंस्टॉल होते रहने दीजिए। बस थोड़ा ही सा बचा हुआ है। अगर आपको इसको कोई डाउनलोड करने में प्रॉब्लम होती है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उससे आप कर लीजिए। देख सकते हैं ये हो चुका है। इसको यहाँ से ओपन मत कीजिएगा, सिर्फ डन करिए। बैक चल जाइए, आपको यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं सबवे सर्फर। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। सबवे सर्फर सिंगापुर में है। इसमें कोई अकाउंट मत यूज़ करिएगा, हैक वर्जन है ऐसे ही। इससे आपके अकाउंट, हैक वर्जन में कभी भी अकाउंट मत यूज़ करिएगा, वो हार्मफुल रहता है। हाँ, मैं तो बहुत सेट कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी आपको कुछ ऑप्शन नहीं आएगा। आपको इसको एक बार खेलना होगा ट्यूटोरियल में। आप देख सकते हैं, अब मैं मर जाता हूँ, ज़्यादा टाइम आपको वेस्ट नहीं करूँगा। स्टार्टिंग में आपको इसमें से की यूज़ करने का ऑप्शन नहीं आएगा, ये आपको मैं बता देता हूँ। देख लीजिए, आप जैसा कि देख सकते हैं, अनलिमिटेड कीज़ और अनलिमिटेड कॉइन्स है मेरे पास। आपके पास यहाँ तक कि सारे के सारे वो कैरेक्टर भी खुले हुए हैं। मैं दिखा देता हूँ, देख लीजिए, सारे खुले हुए हैं। कोई भी आप इनके सारे कॉस्ट्यूम्स भी सब कुछ खुले हुए हैं। आपके पास बोर्ड्स भी सब सारे के सारे खुले हुए हैं, देख सकते हैं। मैं अपना फेवरेट बोर्ड ये वाला लगाऊंगा, लेकिन आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे बोर्ड है। ये देखिए, ये बाली वाला है अभी, देख सकते हैं कि सारा आपके पास खुला हुआ है। कोई भी आप ले सकते हैं। मैं वॉट से वोट कर लेता हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें हमें बहुत सारे रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं। मैं अपना अभी कुछ करने वाला नहीं हूँ। स्टार्टिंग में आप अगर मरते हैं तो इसमें आपको वीडियो यूज़ करना पड़ता है, ये आपको कीज़ का ऑप्शन नहीं देता है। तो आप कुछ समय खेल के देखिए। मैं अभी वीडियो पॉज कर रहा हूँ और कुछ देर मैं खेलूँगा, उसके बाद आपको फिर से। हाँ तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैं जैसे ही अभी मरूँगा तो मेरे पास की का ऑप्शन आता है, मैं इसे यूज़ कर लूँगा। आप जितनी बार चाहें उतनी बार आप मर सकते हैं और ज़िंदा हो सकते हैं। देखिए मैं फिर अभी हो गया कंटिन्यू, मैं कीज़ यूज़ कर रहा हूँ अभी दोस्तों। ऐसे करके आप अनलिमिटेड कीज़ है आपके पास, अब जितना चाहें उतना यूज़ करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों मैं बैक हो जाता हूँ। में अभी मैं कुछ शॉप से आप अपना ये सब बूस्ट को आप अपना मैक्स कर सकते हैं। ये सब ओवरबोर्ड जितना चाहे खरीद लीजिए, बहुत सारे हैं आपके पास। ये भी स्कोर बूस्टर, फिर हेड स्टार्ट आप की से जब वापस से रिवाइव करेंगे उस समय भी आप यूज़ कर सकते हैं हेड स्टार्ट, और 3 बार यूज़ करिए, आपको ज़्यादा लंबा लेके जाएगा। और ये 25 सेकंड्स तक रहेगा, ये 30 सेकंड्स, ये भी 30 सेकंड्स, ये शायद से 25 नहीं, ये भी 30 सेकंड्स। ये देख सकते हैं अब आप दोस्तों। आप ये और आप बोट्स भी कोई भी यूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए मैं मर गया, फिर से भी मर जाता हूँ। की यूज़ किया तो वापस जैसे 3 बार यूज़ करिए, हाई तक जाएगा। और ये भी 3 बार स्कोर, ये आपको 10-20 हज़ार तक ऐसे ही स्कोर ले जाएगा। मैं अभी खेल नहीं रहा हूँ ज़्यादा। थैंक यू दोस्तों, बस यही था वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक करिए। थैंक यू दोस्तों, दोबारा मिलते हैं। मैं इंडियन गेमर आपसे विदा लेता हूँ।